ये हमारा घर, ये दूसरा घर, ये पुनीत का घर है, ये हमारी गाड़ी है, ये हमारी जेसीबी है, जेसीबी हमारी। तो ये हमारी ये भी गाड़ी है, हमारी जीप है, ये जीप है। देखो कितनी अच्छी लग रही है जीप, और नई गाड़ी है जीप। ये जेसीबी अच्छी है। उसको देखो, ये है हमारा ट्रैक्टर, ये हमारा स्वराज ट्रैक्टर से हम, इसकी आवाज़ बहुत अच्छी है, चला कर दिखाएंगे बाद में हम। ये हमारा दूसरा ट्रैक्टर, महिंद्रा HMT ट्रैक्टर 735 सीसी में इसकी है ट्रैक्टर। इसके बाद ये है खेत जोतना किसान ट्रैक्टर। किसान भाई थोड़ा सा हाथ मिला हमसे। किसान भाई देखो, हाँ ये गर्दन से कर ली, थैंक यू। सुन रहे हो? ओके, खेत जोतने जा रहे हो, जाओ। तो ये हमारा थार है, सिद्धू मूसेवाला की थार। सिद्धू मूसेवाला गाने सब आपने सुने होंगे, बहुत फेमस था, ये फिर फेमस था। और ये देखो थार है, कितनी अच्छी थार है, ये बड़ी बहुत बड़ी थार है। इसके बाद आ रही है ये हमारी ट्रक, 10 टायर ट्रक। ट्रक अच्छा लग रहा है मेरे को, नहीं आज आया था नया। ये मॉन्स्टर कार, ये देखो, वाइट आगे देखो ना खुलेगी।
ट्रैक्टर।